जो लोग भी ऐसे हैं जिनको बेमौसम सीखें आती हैं और बार बार आती हैं, रोज़ आती हैं और मुद्दतें अगर हो गई हैं, तो उनको ये दिफाई ताकत बहुत कम होती है, यानी क़ुव्वत मुदाफ़ियत, बीमारी से लड़ने की ताकत जिस शख्स में कम होती है उसको ये सब प्रॉब्लम होती है। और इसे आसान ज़बान में कहते हैं खून की सर्दी। यानी कोई हवा ठंडी चल गई तो छींकें आने लगी, किचन में छौंका लग गया, तो कई चीज़ों से एलर्जी होती है। इसे एलर्जिकल अस्थमा भी कह सकते हैं, आगे जाके ये अस्थमा बन जाता है। और इसका इलाज यूनानी में मौजूद है, लेकिन 3-4 महीने अगर लगातार इलाज किया जाए। सबसे पहले तो ये कि ऐसे शख्स को कोई भी खट्टी चीज़ नहीं खानी चाहिए। जब भी ये लोग खट्टी चीज़ें खाएंगे तब मुतासिर होंगे, इम्प्रेस हो जाएंगे, फ़ौरन छींकें आएंगी। और छींकें आने का मतलब है कि नाक बहना और सीने पे बलगम आ जाना। तो खट्टी चीज़ से परहेज़ करें। और माजून आर केयर सुबह निहार मुँह, यानी बगैर कुछ खाए गर्म पानी या चाय से लें। और रात को सोते वक्त अगर ऐसे अमल आप 3-4 महीने करते हैं तो फिर ये बीमारी आपसे रुखसत हो जाएगी। और जो लोग ऐसे हैं जिनको मतलब डायबिटीज़ है, उनका भी इलाज कैसे होगा, तो वो कैप्सूल आर केयर ले सकते हैं, वो भी इसी तरह लेना है 2-3 टाइम, तो ऐसे लोगों का इलाज मुमकिन है। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। कृपया लाइक और शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। हकीम सुलेमान खान की और वीडियोस देखने के लिए हमारे पेज को